जब आप तुर्की में बैन अवी तहफ़ चाहते हैं तो आपको अपने रिहायशी शहर का इंतख्या करने का हक नहीं है रजिस्ट्रेशन के दौरान प्रोविजनल डायरेक्टरेट ऑफ माइग्रेशन मैनेजमेंट एक सैटेलाइट सिटी तायन करेगा जहां आप सियासी पना की कार्रवाई की हतमी शक्ल तक रहेंगे और याद रखें कि आपको रिहायश की सहूलत फराम नहीं की जाएगी आपको इस तयन शुदा सेटेलाइट सिटी में अपनी रिहाय खुद तलाश करनी चाहिए और इस रिहायश के अखराज अपनी तरफ ऐसी बर्दाश्त करेंगे तयन करदा शहर वो हो सकता है जहां आपने अपनी बैनवा तहफ़ की दरखास्त दी है या आपको किसी दूसरे शहर के लिए रुजू की जा सकती है अगर आपके करीबी खानदान के अफराज जो तुर्की में कानूनी तौर पर मुकीम हैं और आप इसी शहर में रहने को तरजीह देते हैं तो आप रजिस्ट्रेशन इंटरव्यू के दौरान अपनी तरजीहत काम के साथ शेयर कर सकते हैं लेकिन इसकी कोई जमानत नहीं है याद रखें कि आप अपने मुक्र करदा सेटेलाइट सिटी में ही अपने हुकूक और खिदमत तक रसाई हासिल कर सकते हैं जो सैटेलाइट सिटी आपके लिए तयन किया गया है इसके प्रोविजनल डायरेक्टरेट ऑफ माइग्रेशन मैनेजमेंट के दफ्तर को बाकायदगी से रिपोर्ट करना होगा इसके अलावा अगर आप किसी दूसरे शहर का सफर करना चाहते हैं तो आपको प्रोविजनल डायरेक्टरेट ऑफ माइग्रेशन मैनेजमेंट से इजाजत लेनी चाहिए अगर दुर आपकी दरखास्त दुरु कबूल कर ली जाती है तो आपको एक तहरीर इजाजत फराम किया जाएगा जो आमतौर पर पंद्रह दिनों के लिए दुरुस्त होता है ताहम आप अपनी इजाजत की मैयाद खत्म होने से पहले वक्त में तो की दरखास्त कर सकते हैं बराए करम सफर के दौरान इस दस्तावेज को अपने साथ रखें एक बार फिर इजाजत के बगैर अपने सेटेलाइट सिटी से बाहर ना निकले और ना रहें, क्योंकि हुकाम इस बात को ऐसे समझेंगे कि आप अपनी बैन अलावा तहफ़ की दरखास्त की पैरवी में दिलचस्पी नहीं रखते हैं और आपकी दरखास्त को गैर वाजह तौर पर वापस ले लिया गया समझा जाएगा इसका मतलब है कि आपकी दरख्वास्त से मुताल तमाम कार्रवाइया रुक जाएंगी और आपको बैन अवी तहफ की दरखास्त गुजार नहीं समझा जाएगा ये वीडियो सिर्फ मालूमी मकासद के लिए है जो गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलीडरिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स टर्की के इश्तराक से तैयार की है